क्या कार्यक्रम था? लॉयंस क्लब अजमेर शौर्य की सदस्य लॉयन सुनीता जी चौहान मनोनीत पार्षद चयनित हुई। उन्हीं के तत्वाधान में 11 टी गार्ड लॉयंस क्लब अजमेर शौर्य को प्रदान किए गए और पंचशील स्थित हिल जुबली गार्डन पर सभी टी गार्ड और पार्किंग स्थल पर भी ये टी गार्ड लगाए गए, जिसमें लॉयंस क्लब अजमेर शौर्य की समस्त सदस्य, विशेष तौर से पंचशील कॉलोनी के निवासी हमारी सभी लॉयन बहनें, इनका देखरेख और पौधों का पालन करना, अब किस प्रकार से पौधों को जीवित रखना है, ये सारी जिम्मेदारी हम सब ने लिए। और मैं प्रेसिडेंट अंशु बंसल लॉयंस क्लब अजमेर शौर्य मेरी समस्त सदस्यों के साथ लॉयन सुनीता जी चौहान का बहुत बहुत धन्यवाद देती हूँ। मैं मनोनीत पार्षद सुनीता चौहान लॉयंस शौर्य की मेंबर भी हूँ। मैंने अपने लॉयंस शौर्य क्लब को मैंने 11 टी गार्ड और 11 प्लांट्स दिए हैं। उसकी जिम्मेदारी हमारी सारी लॉयंस बहनों ने ली है और पूरा ये एक संदेश है कि हरा भरा अजमेर को बनाना है, ग्रीन अजमेर, हरा भरा।